हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं आपका दोस्त हामिद और बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने पेट लवर यूट्यूब चैनल में। गाइस, आप देख रहे होंगे कि आज मैं कुछ फ्लावर्स लेकर के आया हूं अपने बर्ड्स के लिए। एक्चुअली में ये जो है ना, मुझे अपने बर्ड्स को खिलाना है। और ये क्या चीज़ है, कैसे, जो गांव साइड से बिलोंग करते हैं उनको तो पता चल गया होगा गाइस ये क्या है। और ये जो है ना मेरे घर में ही निकले हुए हैं। मैंने जो है ना मैं अपने बर्ड्स को खाने के लिए दिए थे और उन्हीं के कुछ बीज जो है ना इधर उधर जा करके और ये प्लांट जो है ना निकले। तो ये जो है ना मैं आज अपने बर्ड्स को खिलाने वाला हूँ। मेरे सारे बर्ड्स फिंचेस वगैरह बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है इसको खाने के लिए। तो चलते हैं, हम उनको देते हैं और आपको बताते भी हैं कि आखिर ये क्या है और किस तरह से मैंने जो है ना इनको घर में निकले और हम अपने बर्ड्स को खिलाने वाले हैं। तो चलिए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें एंड चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये है ब्लैक वाली सरसों के प्लांट हैं और इसके अंदर सरसों भी निकल रही है। एक्चुअली मैं अपने बर्ड्स को अपनी शीट के अंदर सरसों जो है ना अपने बर्ड्स को यूज़ कराता हूँ और उसी में से मुझे लगता है कि कुछ जो है ना बीज वगैरह इधर उधर जा करके और उन्हीं से जो है ना ये साइड में, मेरे छत के साइड में कुछ प्लांट निकल आए। और मैंने सोचा क्यों ना अपने व्यूअर्स को इसके बारे में थोड़ा सा बता दें। अगर आप गांव से बिलोंग करते हैं तो आपको पता ही होगा और आपके वहाँ पे ये मिल जाएंगे, बहुत ही ज़्यादा आराम से ये आपके वहाँ पे मिल जाएंगे। और आपको चाहिए ये कि आप अपने बर्ड्स को ये ज़रूर यूज़ कराएं, क्योंकि जब हम उनको सरसों यूज़ करने के लिए देते हैं तो वो बहुत ज़्यादा ऑयली होता है और काफ़ी ज़्यादा इनकी सेहत के लिए भी अच्छा होता है। अगर आप इस तरह से ग्रीन फूड में उनको यूज़ कराएंगे तो उसके अंदर 2-3 चीज़ें इनको मिल जाएंगी। कैल्शियम मिल जाएगा और ऑयली भी बहुत ज़्यादा रहता है और काफ़ी ज़्यादा, आपको दिखा देता हूँ थोड़ा पास से। ये देखिए, कुछ इसी के अंदर जो है ना सरसों निकलती हैं जब ये थोड़े से बड़े हो जाते हैं और उसके बाद पक करके ये फूट जाते हैं, तब इसके अंदर से जो है सरसों निकलती हैं। इसमें भी निकलना स्टार्ट हो गई थी और काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे प्लांट लगे हुए थे। तो मैंने सोचा एक प्लांट तोड़ करके इनको खिला देते हैं और ये जो है ना इसको आराम से भी खा लेंगे। इस तरह के ग्रीन फूड हमें अपने बर्ड्स को यूज़ कराते रहने चाहिए। इससे क्या फ़ायदा होता है, आपके बर्ड्स जो है ना हेल्दी रहते हैं, उनको किसी तरह की कोई प्रॉब्लम्स नहीं होती है और जो जंगल में उनको रिक्वायरमेंट चाहिए ग्रीन फूड की, वो भी सारी चीज़ें कहीं ना कहीं इनको मिला करती हैं। तो इस तरह के ग्रीन प्लांट जो है ना हमें अपने बर्ड्स को देते रहने चाहिए। मैं जो है ना अक्सर अपने बर्ड्स को नए नए तरह के ग्रीन प्लांट यूज़ कराया करता हूँ खाने के लिए। कभी नीम देता हूँ, कभी धनिया, कभी पुदीना। ये सारी चीज़ें जो है ना जब हम अपने बर्ड्स को यूज़ कराते हैं तो उससे उनकी सेहत जो है ना काफ़ी अच्छी बनी रहती है। तो चलिए हम जो है ना अपने बर्ड्स को दे देते हैं खाने के लिए इसको। कुछ इस तरह से करने से इनको जो है ना थोड़ा सा जंगल की तरह इनको फील होता है और ये सब जो है ना काफ़ी ज़्यादा इसके ऊपर इंजॉय करते हैं और खाते पीते रहते हैं। तो मैं ऐसा अक्सर किया करता हूँ अपने बर्ड्स के साथ और मैं चाहता हूँ कि जो लोग रख रखे हैं बर्ड्स, वो सिर्फ उनसे ब्रीड ही लेने के लिए खाली ये सारी चीज़ें ना करें और भी तरह तरह के जो है ना चीज़ें अपने बर्ड्स को यूज़ कराते रहें, जिससे कि जो है ना उनको थोड़ा सा अच्छा लगे और वो हैप्पी फील करें। तो गाइस, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये सब जो है ना फुल्ली मस्ती के मूड में आ गए हैं और एंजॉय कर रहे हैं इस ग्रीन फूड को। आई होप आप वीडियो को एंजॉय कर रहे होंगे।
बजीज पैरट्स का एक नेचर होता है कि वो जब भी किसी भी ग्रीन चीज़ को देखता है तो वो बहुत ज़्यादा अग्रेसिव होने लगते हैं उसको ले करके, और काफ़ी ज़्यादा, जैसा कि आपको दिख रहा होगा अभी इस टाइम। गाइज़, आपको देख करके अच्छा लग रहा होगा, मुझे भी बहुत ज़्यादा सुकून मिल रहा है यहाँ पे। जैसा कि आप देख रहे हैं सारे के सारे बर्ड्स और लोगों के लिए भी रख रखा है, लेकिन मैं जो है ना अभी इन पर ही फोकस किए हुए हूँ। अगर वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट ज़रूर करें कि जो है ना क्या चीज़ें हैं और कैसे हैं, थोड़ा सा बताएंगे तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट आता है जब आप लोग बोलते हैं कि भाई इसमें ऐसा होना चाहिए। बहुत सारी, ऐसा नहीं है कि मैं एक परफेक्ट ब्रीडर हूँ या जो है परफेक्ट बर्ड्स के बारे में जानता हूँ, ऐसा नहीं है। मैं भी चीज़ें सीखा करता हूँ, और जब लोग कमेंट्स करते हैं और बोलते हैं कि भाई आपको ऐसा कर लेना चाहिए था, तो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है और मैं उस चीज़ को अप्लाई भी करता हूँ अपने बर्ड्स के लिए। थोड़ी देर तक आप वीडियो को ऐसे ही एंजॉय करते रहें, क्योंकि मेरा भी मन नहीं कर रहा है वीडियो को स्किप करने का। ये मैंने एक चिक्स को भी, जो मेरे वहाँ चिक्स हैं उनको भी दिया हुआ है, और अभी इनका भी रिएक्शन हम देखते हैं कि क्या होने वाला है इस प्लांट को ले करके।
ये थी मेरी एक बहुत छोटी सी वीडियो, कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करें, चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें एंड थैंक यू सो मच, बाय बाय।